तो अभी ओली को तो बाय बाय बोलते हैं ज़रा। अपनी ओली को बाय बाय नहीं बोलेंगे तो फिर क्या है। बाय बाय ओली, बाय बाय बेबी, बाय। हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सभी? आई होप कि आप सब बढ़िया होंगे। तो अभी मैं फ़िलहाल आ गया हूँ अपने कपड़े उतारने के लिए छत पे से, और बहुत ज़्यादा धूप हो रही है, बहुत ज़्यादा। वेल गाइस, मैंने आपको पिछले वाले व्लॉग में बताया था कि मेरे को बुक चाहिए फार्मेसी वाली। तो मैं जाऊँगा मार्केट चंडीगढ़ वाली में। अब पता नहीं 32 है या 34 है, कौन सी मार्केट है वो मैं आपको बता दूँगा कौन सी मार्केट में जा रहे हैं। बट हम जाएँगे बस से, और यहाँ से जो डेरा बसी से बस जाती है मैं आपको बता दूँगा कौन सी बस जाती है और क्या क्या सीन है। तो हाँ, अभी मेरे को 2-3 काम और हैं, जैसे कि अभी मेरे जो आईफोन की डाटा केबल है मैं आपको दिखाऊंगा नीचे जाके। अभी तो मैं कपड़े उतारने आया हूँ, तो वो भी बेकार हो गया। रात को जैसे तैसे भाई मैंने अपना फ़ोन जैसे तैसे चार्ज किया भाई, तो अभी वो भी लेनी है। अभी उसका भी प्राइस मेरे को पता नहीं है कि कितने की पड़ेगी, तो वो भी मैं आपको दिखाऊंगा कितने की पड़ रही है। फिलहाल मैं अपने कपड़े उतार लूँ, बहुत ज़्यादा गंदी वाली धूप पड़ रही है, बहुत ज़्यादा गंदी वाली। तो हाँ जी गाइस, अभी मैं नीचे भी आ गया, कपड़े भी उतार लिए और हमने ब्रेकफास्ट भी कर लिया है। तो हमने ब्रेकफास्ट में जो बनाया था वो बनाया हमने पुलाव। तो अभी मैं दिखाता हूँ मेरी डाटा केबल में क्या प्रॉब्लम आई है, क्या इशू है, जो कि मैं अपनी चेंज क्या नहीं लेके आऊँगा, क्योंकि इसकी वारंटी वगैरह जो भी है वो निकल चुकी है। देखो दिख रही है ये, तो ये इशू हुआ है। तो अभी मैं आई क्रस्ट से ये वाली केबल भी लेके आऊँगा, और इसके जो स्क्रीन पर गार्ड होता है ना वो भी चढ़वाऊँगा, और बुक वगैरह तो लेके आनी है। भाई ले बॉल पकड़, अपनी बॉल पकड़, बॉल पकड़। तो भाई ये ना, ये इन चप्पलों की ऐसी तैसी करने पर तुली हुई है। देखो उस पर इसकी बॉल है, बट बॉल से नहीं खेलती। ओके, तो गाइस अपन रेडी हो चुके हैं एकदम। और देखो विपुल भैया ने और मैंने एक जैसी टी शर्ट पहनी हुई है। देखो विपुल भैया टी शर्ट दिखा दो जरा खड़े होके। तो कैसी लग रही है मेरे को कमेंट में बताना गाइस। और ये भी मैंने जूडियो से खरीदी थी, इसका भी व्लॉग आने वाला है, ठीक है। तो अभी ओली को तो बाय बाय बोलते हैं ज़रा। अपनी ओली को बाय बाय नहीं बोलेंगे तो फिर क्या है। बाय बाय ओली, बाय बाय बेबी, बाय। गाइस अभी हम घर से बाहर निकल चुके हैं। तो ये वाला घर था पीछे वाला, और कैप हमने इसलिए पहनी हुई है क्योंकि काफ़ी ज़्यादा धूप हो रखी है। देखो अभी धूप में निकले हैं, इतनी तगड़ी धूप। और ये अब देखो टी शर्ट अब ढंग से दिखेगी आपको, और ये मेरी, और जो आज मेरा गेटअप है वो दिखाता हूँ। तो कैसा लग रहा हूँ यार, कमेंट में बताना मेरे को। वैसे तो मैं हूँ सेक्सी, आई नो, हैंडसम भी हूँ। तो अभी चलते हैं, यहाँ से बस स्टैंड पे जाना पड़ेगा हमको, वहाँ से हम लेंगे बस। भैया कौन सी वाली बस जाती है वहाँ से? क्या क्या पूछा भाई? कौन सी बस जाती है? बस से नहीं जा रहे। वैसे हम सोच रहे हैं कैब से जाएँ। अब नहीं, कट कर इसको। भाई हमारा ना प्लान चेंज हो चुका है, हम ना बस से नहीं जा सकते भाई, बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ रही है। और ओली भी हमारे साथ जाएगी। ओली चले साथ, चला जा। तो गाइस ओली को लेके मैं नीचे आ चुका हूँ, और ये धूप देखो यार, हाय हाय हाय, बहुत ज़्यादा गर्मी है, इसलिए हमने कैब कर दी भाई। अभी प्लान पूरा चेंज है। हाय हाय, मुझसे ज़्यादा तो इसमें खुशबू आती है भाई। इसका ध्यान रखते हैं अपने से ज़्यादा हम। ओए लो जी, सेट सिस्टम। और भैया यहाँ पे खड़े हुए हैं, दिखाता हूँ। तो भैया कैश वैश लेके खड़े हुए यहाँ पे। गर्मी पड़ रही है बहुत। इन्होंने प्लान चेंज कर दिया भाई। हमने ना कैब अपनी कर दी है, और ये देखो मस्त सो रही है गोदी में अभी। हाय हाय हाय, कितनी देर में आ जाएगी कैब? 5 मिनट। देखो गाइस अपनी कैब आ गई है, अब बस बैठ के जाना है तेज। तो गाइस अपनी कैब आ चुकी है, हम उसमें बैठ गए हैं, और अभी ओली भी मस्त सो रही है। तो अभी हम सेक्टर 42 के लिए जा रहे हैं, यहाँ से डेरा बसी टू सेक्टर 42 चंडीगढ़। तो वहीं पे हमें अपनी बुक्स वगैरह भी मिलेंगी, और अभी देखते हैं आई क्रस्ट वगैरह अगर मिल जाता कहीं पे तो वहाँ से अपनी केबल भी ले लेंगे, वरना उसके बिना तो क्या ही काम है यार। तो चलते हैं, आपको दिखाऊंगा।
गाइस अभी हम पहुंच चुके हैं 42 सेक्टर, जो कि बुक मार्केट है यहाँ पे। तो अभी सबसे पहले हमने यहाँ पे रुक के अभी पानी वगैरह ले लिया, तो ओली को भी पानी पिला देंगे और हम भी पानी वगैरह पी लेंगे। बाकी अगर थोड़ा बहुत कुछ खाने का मन करेगा तो भी खा लेंगे, बट आपको दिखाऊंगा अभी कहाँ पे कैसे कैसे जाना है, कहाँ पे मार्केट है पूरी तरीके से। अभी तो हम मार्केट के पूरे बाहर हैं, ये देख सकते हैं, ये चौराहा है यहाँ पे, तो अभी पूरा बाहर है, अंदर जाएंगे तो आपको दिखाएंगे। गाइस अभी ये विद्या बुक स्टोर है जहाँ पे कि भाई यहाँ पे ये बुक मिल चुकी हैं ठाकुर पब्लिकेशंस की, ये फार्मेसी की, ये 3 आ गई हैं अपनी, ये अभी और भी बुक रह गई हैं। तो गाइस अभी हमें बुक मिल चुकी हैं और इनका जो हमको पड़ा है मतलब प्राइस ये कुछ 570 कुछ पड़ी है, तो वेल मिल गई जैसे तैसे ना, वरना हमने काफ़ी सेक्टर्स में ट्राई भी कर लिया, मतलब भाई वगैरह से पूछ के, पर वहाँ पे नहीं मिली है, लेकिन यहाँ पे मिल गई। यहाँ पे आपको हर बुक अवेलेबल मिल जाएगी विद्या बुक स्टोर। तो गाइस ये इनका कार्ड है और ये उन्होंने स्टैंप वगैरह लगा के और ये अपना पूरा बिल बना के दिया है। तो गाइस अपनी बुक वगैरह लेके सब कुछ करके हम अब निकल चुके हैं सेक्टर 35 के लिए। मतलब अभी हमको कुछ खाना पीना भी है और हमें लेना है वो, अरे एप्पल स्टोर पे भी जाना है डाटा केबल लेने के लिए, USB केबल जो कहते हैं शायद उसे, वो लेनी है। तो वो 35 में मिलेगी, जो भैया जहाँ से बुक ली थी उन्होंने बताया कि 35 में जाके आपको ये सब चीज़ें मिलेंगी। तो हम आपको 35 सेक्टर भी दिखा देते हैं कि कैसा और क्या क्या खाएंगे वहाँ पे, और क्या क्या मार्केट है, कैसी मार्केट है, ये भी दिखा देंगे आपको। ओके तो गाइस हम ऑटो लेके अभी सेक्टर 35 में पहुँच चुके हैं। अभी अंदर से जो मार्केट है मैं आपको वो दिखाऊँगा, बट अभी जस्ट उतरे हैं, तो अभी अपना एप्पल का स्टोर भी देखना है और खाने पीने का भी सिस्टम देखना है कुछ। बट सबसे पहले मैं गूगल मैप पे देखूँगा कि यहाँ पे कुछ है या नहीं है, या किसी से पूछता हूँ यहाँ पे कि एप्पल स्टोर है या नहीं। तो चलो पूछते हैं, बाकी मैं दिखाता हूँ। तो गाइस हम अपने लिए अभी 2 पेडीज ले आए हैं, ये रही, जो कि भैया को थोड़ी भी पसंद नहीं आ रही, बट कोई नहीं, आते हैं फिर उसके बाद निकलते हैं एप्पल स्टोर पे, वहाँ से लेकर अपनी USB केबल और फिर रूम पे। गाइस ये है वो मार्केट 35 की। तो अभी तो धूप हो रखी है तो इतना खुला हुआ नहीं है, ये दूर है, यहाँ पे सब कुछ मिल जाएगा आपको। अगर आपको ऐसी चंडीगढ़ की मार्केट्स वगैरह की वीडियोस चाहिए तो मेरे को कमेंट बॉक्स में बताना, मैं आपको सारे मार्केट्स की वीडियो दिखाऊंगा, यहाँ की जो मार्केट है सारे मार्केट्स की। तो गाइज़ अभी पेटीज़ वगैरह खा के और मार्केट से हम आ गए हैं बाहर। तो अभी जो एप्पल स्टोर है, जैसे कि मैंने बताया था कि वो है बाहर जाके इधर की तरफ, जहाँ पे रेड लाइट्स वगैरह जो भी होती हैं हमारी, वहाँ पे मतलब चौराहा जो है वहाँ पे एप्पल स्टोर है। तो वहाँ से हम अपना सारा सामान लेंगे एप्पल का, और उस पर ना ग्लास भी चढ़वाएंगे, जो कि मैंने उतारा हुआ था, तो डर है कि ये टूट जाएगा। या ये अभी इसके ना दांत आ गए हैं ओली के, तो ये दांत मारती है बहुत ज़्यादा, उसकी वजह से भी स्क्रैच आ सकते हैं। तो चलते हैं, पहले देखते हैं वहाँ पे यार मिलता है नहीं मिलता सिस्टम। गाइस आ चुके हैं हम अपने एप्पल स्टोर पे। गाइस सब कुछ काम ख़त्म होने के बाद अभी आ गए हम बर्गर सिंग्स पे।
तो मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पे ना, मतलब अभी हमने बर्गर ऑर्डर कर दिया अपने लिए, तो अभी वो खाएंगे। और ये देखो, ये हमारी ओली यहाँ पे बैठी हुई है, अभी यार कुछ ऐसा। ओए तो अभी हमने एक तो जूस ऑर्डर किया जिसकी हमें 100 रुपीज़ पड़ी, और जो बर्गर है 2 हमें 182 में हमें सब कुछ मिल गया। ओके तो गाइस सारे काम करके हम फ्री हो चुके हैं, और ओली बस अपना पानी पी रही है, और वहाँ पे हमारी कैब खड़ी हुई है, अपने कैब मंगा लिए फिर से, क्योंकि गर्मी बहुत ज़्यादा हो रही है तो बस में अब ट्रैवल नहीं कर पाएंगे हम। तो चलें फिर, पानी की यहाँ फेंक दूँ ना इसमें, ग्रीन में। चलो चलो गाइस सब चलते हैं सीधे रूम। Here we go। हमारी कैब यहाँ खड़ी हुई है मस्त। गाइस हमने अपनी USB केबल की यहीं पे अनबॉक्सिंग कर दी कार में ही। बिकॉज मैं लाया था अपने लिए पावर बैंक, और फ़ोन में बैटरी नहीं थी, तो मैंने सोचा चलो चार्ज तो कर ही लेंगे। ये पावर बैंक। ओके ओके फाइनली। ये देखो गाइस अभी तक अंदर सो रही है, मस्ती है। चलो से निकालते हैं। चले भाई। अरे देख ले, मैं परे उठाती हूँ ना। सो फाइनली गाइस हम पहुंच गए अपने रूम पे, और हमारी ओली ये भी देखो, ये भी मस्त मज़े मार रही है। अभी कूलर मैंने ऑन नहीं किया क्योंकि आवाज़ होती बहुत ज़्यादा, तो अभी थोड़ा रेस्ट करेंगे अपन लोग, फिर उसके बाद जाएंगे शाम को जिम। ओ शिट। हाँ जी गाइस, तो अभी बज रहा 6:30 शाम के, और अभी मेरे को भूख लग रही है। हमने थोड़ा थोड़ा आराम कर लिया है, और भैया तो अभी तक सोए हुए हैं, तो मेरे को लगी थी भूख। तो फिलहाल मैं जो अपने लिए बना रहा हूँ, मैं बना रहा हूँ अपने लिए पॉपकॉर्न, ये चीज़ ब्रस्ट और ये पेरी पेरी दोनों का मिक्स। ये भी हमारा बर्तन गर्म हो चुका है, तो खाते हैं। तो गाइस हमने अपने पॉपकॉर्न इसमें रख दिए अभी, तो ये 2 या 3 मिनट मुश्किल से लगेंगे इनको होने में पूरा। तो मैं आपको ना थोड़ा सा दिखा देता हूँ, ये देखो। तो 2 से 3 मिनट बाद देखते हैं कि क्या रिजल्ट है। ओके तो गाइस अभी हमारे पॉपकॉर्न हो गए रेडी, देख सकते हो। तो इनको अभी खाते हैं, फिर थोड़ी देर बाद जिम जाना है हमको। ओके गाइस, तो अभी बज रहे हैं शाम के 8, और हम जा रहे हैं अब जिम, और थोड़े लेट हो गए थे हम, तो इसको देके जा रहे हैं अपने ओनर जो कि हमारे नीचे रहते हैं ना, उनको देके जा रहे हैं, क्योंकि हम तीनों जा रहे हैं। ये जा रहे हैं अपना सामान लेने, और हम दोनों जा रहे हैं जिम। तो उनको कोई रहेगा नहीं, तो इसको नीचे ही देके जाएंगे। तो चलते हैं पहले जिम, लेट हो गए थोड़े से, उन्हें 7:30 बजे जाते हैं लोग। ओके गाइस, तो हमारी हो चुकी है जिम, और आप देखो कितना स्वेट आ रहा है हमको। तो अभी हम जाएंगे मार्केट में, क्योंकि हमको कुछ सामान लेना है। तो पहले मार्केट जाएंगे, फिर उसके बाद रूम पे जाएंगे। मार्केट बंद ना होगी वो भैया, बस मार्केट बंद है। 9 तो बज गए हैं, देखते हैं अगर मार्केट खुली होगी तो ठीक है, वरना रूम पे सीधे। ओके गाइस, तो हमने अपना पूरा सामान ले लिया है, और ये देखो ये रखा हुआ, और अभी खा रहे हैं आइसक्रीम। तो अभी जा रहे हैं सीधा हम रूम पे, वहीं पे जाके पूरा सामान खोलेंगे और खाना वगैरह बनाएंगे। सो फाइनली गाइस हम पहुंच चुके हैं अपने घर पे, और अभी जो मैं काटने वाला हूँ ये सब्जियाँ खाने के लिए, जो डिनर में बनेंगे आज छोले चावल, तो जो कि भैया बनाएंगे। अभी विपुल भैया आएंगे तो वो बनाएंगे, अभी वो थोड़ा सा रेस्ट कर रहे हैं जिम के बाद। तो इसके बाद मैं जाऊँगा, जो सब्जियाँ काटने के बाद मैं जाऊँगा नहाने के लिए। तो नहाने के बाद फिर मैं करूँगा थोड़ी स्टडी, क्योंकि मेरे एग्ज़ाम आ रहे हैं। तो आज का ब्लॉग हम यहीं पे एंड करते हैं। आई होप कि आप सबको मेरा ब्लॉग अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर कर देना। और जो भी हमारे चैनल पे नए बंदे जुड़ रहे हैं
वो चैनल को ऑब्वियसली सब्सक्राइब कर देना गाइस। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग, कीप सपोर्टिंग, बाय बाय।